आज हम आपको एक ऐसी कहानी बताने जा रहे हैं जो आपकी जान बचा सकती है। अगर आपके पीछे कोई मगरमच्छ आता है, तो सीधे दौड़ें, क्योंकि मगरमच्छ की गति 10 मील प्रति घंटे है। अगर आप दौड़ने की कोशिश करते हैं, तो यह आपको 1 सेकंड में पकड़ लेगा। इस जानकारी को जितना हो सके, उतना साझा करें, ताकि ये अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। इस तथ्य को कौन जानता था? वीडियो को पसंद करें, और जो नहीं जानते हैं वे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें।